ये इसी हो सर वेल्डिंग करके बना रहा है। ये मार्किंग कर रहा है इसका पोजीशन मार्किंग करके टाइल भी वेल्डिंग करना चाहिए। इसमें टाइल खराब है। ओके, मार्किंग किया, अभी ये कट कर रहा है। कट करके ये फिक्सन आता है जरूर, ये यहाँ से कट करेगा, यहाँ से कट करके इसको यहाँ वेल्डिंग कर देगा। आगे फिटिंग, अभी ये फिटिंग कट कर रहा है, मार्किंग किया पहले, अभी ये वेल्डिंग करना चाहिए। ये फिटिंग यहाँ से कट करेगा, ये इसमें वेल्डिंग करेगा, बाद में हॉस में डाल के फिटिंग करेगा, क्योंकि ये फिक्सेड आता है फिटिंग, तो वो निकाल नहीं सकते। स्टार्ट करो। ये एल्युमिनियम वेल्डिंग हो रहा है, अभी कट किया हो उसी का है। टाइल उसमें वेल्डिंग कर रहा है एल्युमिनियम। तो आप नजदीक करो, अपना नजदीक करो, देखना चाहिए क्लियरिटी कटिंग दूर तक किया, आप नजदीक आए। वीडियो बनाने कम से इसको बनाए गए हैं, दिखना चाहिए क्लियरिटी। बोलो हाँ वेल्डिंग हो रहा है। ये एल्युमिनियम वेल्डिंग कर रहा है, अभी एसी ओस कट किया, उसका टायर वेल्डिंग हो जाएगा तो आप लोग को दिखाते हैं। अभी ये वेल्डिंग हो चुका है, आप देख सकते हैं। अभी होस में डालेंगे, क्रीमिंग करेंगे, वो भी आपको दिखाएंगे। एक पोस्ट बनाने के लिए आओ। अभी ये क्रीमिंग करने जा रहा है एसी होस, वेल्डिंग हो गया। अभी एक क्रीमिंग हो गया, एसी होस वेल्डिंग करके